अक्सर औकात दोस्तों इस तरह के केस आते हैं कि हम जो रूम कूलर इस्तेमाल करते हैं इसका नीचे से टप जो है टूट जाता है और उसका प्लास्टिक के साथ जो है सुराख हो जाता है। तो आज की वीडियो में इसको फिक्स करने का नहायत ही आसान और परफेक्ट तरीका बताएंगे जिससे कभी भी इंशाल्लाह दोबारा यहाँ से लीक नहीं होगा। इस काम के लिए दोस्तों हम जो है कुछ यहाँ पे इस तरीके की चीज़ें यूज़ करेंगे। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं हीट सिंक का इस्तेमाल कर रहा हूँ जो कि बल्बों में इस्तेमाल होती है। यहाँ पे हम लोहे की पतरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या पट्टी वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं लकड़ की। अब दोस्तों इसको हमने लीकेज कैसे बंद करनी है, लिहाजा आपने वीडियो पूरी देखनी है ताकि आपको समझ आ जाए। जी तो दोस्तों सबसे पहले तो हम इसका टायर जो है थोड़ा छोटा लगाएंगे। पहला टायर हम लगाएंगे तो उसका नुकसान ये होगा कि टायर जो है थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो एक साइड से जो है हिलजुल करेगा यानी कि बैलेंस आउट हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने दो अदद यहाँ पे जो है हीट सिंक की पत्नियां काटनी है। उससे पहले यहाँ पे हमने इसको अच्छे तरीके से जितने भी इसके क्रैक बनते हैं अच्छे तरीके से अल्फी और मीठे सोडे की मदद से बंद कर देंगे। अल्फी और मीठे सोडे से हमने ये क्रैक इस वजह से बंद करनी है कि ऊपर हमने एक डिपॉक्सी केमिकल इस्तेमाल करना है। अब वो केमिकल अब इसके नीचे ना आ जाए यानी कि इन क्रैक्स की मदद से बाहर ना निकल जाए तो अच्छे तरीके से इनको हम पुख्ता कर लेंगे।